एक समय की बात है, बादलों के पार जहां सूरज की किरणें हमेशा नाचती रहती थीं, वहां एक जादुई बगीचा था। इस बगीचे में अनगिनत फूल खिले थे और हवा में हमेशा मीठी खुशबू तैरती रहती थी। इसी बगीचे में एक नन्ही परी रहती थी, जिसका नाम लिली था। लिली बहुत छोटी थी, उसके पंख अभी पूरी तरह से नहीं उगे थे और वो दुनिया को एक बड़ी उत्सुक आंखों से देखती थी। लिली को आसमान के तारे बहुत पसंद थे। हर रात जब बाकी परियां अपने घरों में सो जाती थीं, लिली चुपके से बाहर आती और चमकीले तारों को घंटों निहारती रहती। उसे लगता था कि हर तारे में एक रहस्य छुपा है, एक कहानी है जो उसे जाननी है। उसकी सहेलियां उसे चिढ़ाती थीं, लिली, तुम तारों में क्या देखती हो? वे तो बस दूर की चमकदार रोशनी है। लेकिन लिली मुस्कुरा देती थी। उसे अपनी धुन पर भरोसा था। एक रात जब लिली तारों को देख रही थी, उसने देखा कि एक तारा बाकी तारों से थोड़ा अलग चमक रहा था। उसकी रोशनी थोड़ी धीमी थी, लेकिन उसमें एक खास तरह की झिलमिलाहट थी, जैसे वो कुछ कहना चाहता हो। लिली को उस तारे से एक अजीब सा जुड़ाव महसूस हुआ। वो उस तारे के पास जाना चाहती थी, उसका रहस्य जानना चाहती थी। अगले दिन लिली ने अपनी दादी परी से पूछा, दादी, क्या मैं तारों तक जा सकती हूँ? दादी परी ने मुस्कुराते हुए कहा, बेटा, तारे बहुत दूर हैं, वहां तक कोई परी नहीं जा सकती। लिली थोड़ी निराश हुई, लेकिन उसने हार नहीं मानी। वो जानती थी कि अगर वो सच्ची लगन से कुछ चाहे तो वो उसे पा सकती है। लिली ने हर दिन अपने पंखों को मजबूत करने का अभ्यास करना शुरू किया। वो ऊंची कूद लगाती, हवा में तैरने की कोशिश करती, कभी गिरती, कभी संभलती, लेकिन उसने कभी हार नहीं मानी। उसकी सहेलियां उस पर हंसती थीं, लिली, तुम पागल हो गई हो, तुम कभी तारों तक नहीं पहुंच पाओगी। लेकिन लिली ने उनकी बातों पर ध्यान नहीं दिया। उसका लक्ष्य साफ था और उसका दृढ़ संकल्प मजबूत था। हफ्तों बीत गए, फिर महीने। लिली के पंख धीरे धीरे मजबूत होते गए। एक दिन जब उसने एक ऊंची छलांग लगाई, तो वो पहले से कहीं ज्यादा देर तक हवा में रही। उसे लगा जैसे उसके पंखों में जादू भर गया हो। उसने अपनी आंखों में चमकते उस तारे को देखा और एक गहरी सांस ली। उस रात जब चांदनी चारों ओर फैली थी, लिली ने एक साहसिक निर्णय लिया। उसने अपनी सारी शक्ति बटोरी और आसमान की ओर उड़ना शुरू कर दिया। वह ऊपर और ऊपर उड़ती गई। बादल उसके नीचे रह गए,